दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। फ्रेंड आज आपको इस वीडियो में सोनी का ड्यूल प्लेयर रिपेयर करना सिखाने वाला हूं। तो फ्रेंड ये देखिए सोनी का ओरिजिनल ड्यूल प्लेयर आज हमारे पास है। और फ्रेंड इसके अंदर प्रॉब्लम है कि इसके अंदर साउंड नहीं आ रही है। जब हम इसको प्ले करते हैं सबसे पहले हम इसको ऑन करेंगे। ये देखिए ऑन हो गया है। ये वेलकम स्क्रीन पर लिखा आ रहा है, फिर लोडिंग आ रहा है, लोडिंग लिखा आएगा, उसके बाद ये चल जाएगा, लेकिन इसके अंदर साउंड नहीं आ रही है। तो फ्रेंड इसके अंदर यही प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड चलिए आज मैं आपको इसको रिपेयर करना सिखाता हूँ, इसको किस तरह से रिपेयर किया जाता है। फ्रेंड आप देख सकते हैं इसकी पावर सप्लाई है, ये इसका मदरबोर्ड है और ये इसके फ्रंट पैनल को कंट्रोल करता है ये वाला कार्ड, और ये इसकी लेंस की ट्रे है। फ्रेंड आप देख सकते हैं ये ड्यूल चल रहा है, ये देखिए ये चल रहा है और साउंड भी पूरी खोल रखी है इस होम थिएटर की, लेकिन देखिए साउंड इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा कम आ रही है। अब इसकी चेकिंग करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। मैं आपको लेके चलता हूँ। फ्रेंड ये देखिए मल्टीमीटर को हमने डीसी नापने वाले पॉइंटर पर पॉइंट कर लिया है और ये फ्रेंड इसका मदरबोर्ड है। इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर ये आप ये देखिए ये वाली 4558 आईसी लगी हुई है। तो फ्रेंड सबसे पहले इस आईसी को चेक करते हैं क्योंकि साउंड को यही एम्पलीफाई करती है। सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे। इसमें 8 पिन है, तो इसकी 1 से लेकर 8 तक जो पिन है उनके ऊपर हम वोल्टेज को मेजर करेंगे। सबसे पहले पिन नंबर 1 पर वोल्टेज को मेजर करेंगे। ये देखिए यहाँ पर ये 0.5 आ रही है, ठीक है। अब दूसरी पे मेजर करते हैं, इस पर 0 वोल्टेज आना चाहिए। तीसरी पे मेजर करते हैं, 0 वोल्टेज आना चाहिए। अगली वाली चौथी पर -8.6। पाँचवीं पर मेजर करते हैं 0.6 पर 0 वोल्टेज। 7 पर 0.5 वोल्टेज और 8 पर 1 वोल्टेज -1 वोल्टेज, जबकि जिसको उसकी 8वीं पिन है उस पर 8 वोल्टेज होनी चाहिए इसको वर्क करने के लिए। फ्रेंड्स पे 8 वोल्टेज होनी चाहिए, जो कि 8 वोल्टेज नहीं आ रही है। मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ। ये देखिए ये देखिए फ्रेंड ये इसकी पावर सप्लाई लगी हुई है। यहाँ से वोल्टेज सारी होकर इस पट्टे पर यहाँ पर आ रही है। यहाँ पर डिफरेंट वोल्टेज ये जनरेट कर रहा है और उसके बाद यहाँ पर एक वोल्टेज जनरेट हो रही है 8 वोल्टेज, जो डायरेक्ट 8 वोल्टेज यहाँ से इस पट्टे से इस आईसी यानी कि 4558 की पिन नंबर 8 पर जाएगी, लेकिन इस पर वो वोल्टेज नहीं आ रही है। तो हो सकता है बीच में कोई कनेक्शन ब्रेक हो गया हो या कोई रजिस्टर इसके अंदर जो छोटे छोटे लगे हुए हैं एसएमडी वो ब्रेक हो गया हो, जिसकी वजह से वोल्टेज यहाँ पर नहीं जा रही है। तो हमें देखना पड़ेगा कि क्या प्रॉब्लम है। देखिए फ्रेंड पावर सप्लाई से जो वोल्टेज आ रही है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसकी पिन नंबर 1 पर वोल्टेज 10.5 वोल्टेज आ रही है। दूसरी पिन पर आप देख सकते हैं 3.3 वोल्टेज आ रही है। इसकी अगली पिन पर देखते हैं वो इस पर भी 3 वोल्टेज आ रही है। अगली वाली पिन पर 0, उससे अगली वाली पर 5 वोल्टेज। नेक्स्ट पिन पर 3.3 वोल्टेज, उससे नेक्स्ट पिन पर 5 वोल्टेज, उससे नेक्स्ट पिन पर 18 वोल्टेज, उससे नेक्स्ट पिन पर 0 वोल्टेज, उससे नेक्स्ट पिन पर 8 वोल्टेज। देखिए फ्रेंड ये 8 वोल्टेज है जो हमारी इस आईसी की पिन नंबर 8 पर होनी चाहिए, लेकिन नहीं आ रही है। तो फ्रेंड यहाँ से कनेक्शन हम क्या करेंगे, कनेक्शन यहाँ से इसकी भी आईसी की 8वीं पिन पर मिला देंगे और फिर इसको चला कर देखते हैं कि हमारी जो साउंड है जो बहुत कम आ रही है क्या वो ज़्यादा हो गई है। तो फ्रेंड ये करके अब हम देखते हैं। तो सबसे पहले एक कनेक्शन एक रजिस्टर्स के थ्रू, एक रजिस्टर की मदद से हम यहाँ से ले लेंगे। देखिए हमने कैपेसिटर पर ये जोड़ रहे हैं। ये जो कनेक्शन है इस पॉइंट का ये यहाँ पर भी आ रहा है। मैं आपको वोल्टेज भी मेजर करके दिखा दूंगा। पहले इस कनेक्शन को एक बार लगा लेते हैं। पिन नंबर आईसी की पिन नंबर 8 पर ये देखिए हम लगाने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड जैसे देखिए जैसे टच कर रहे हैं एकदम साउंड बढ़ रही है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए होम थिएटर की साउंड है। जैसे ही हम करेंगे तो देखिए आप साउंड एकदम बढ़ जाएगी। देखिए जैसे ही टच होगा साउंड एकदम बढ़ जाएगी। देखिए मैं करने नहीं करवाने आया हूँ तेरी शादी बच्चों। माँ जी को बहुत सारी लड़कियां पसंद आ गई हैं। तो मेरी माँ को उल्लू बना रहा। अरे माँ जी को उल्लू मैं कैसे बना सकता हूँ, वो तो लेडीज है। ये देखिए फ्रेंड जैसे ही कनेक्शन को हमने जोड़ा, मैं आपको कनेक्शन एक बार और दिखा देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड
देखिए फ्रेंड, इस पर यहाँ पर वोल्टेज आप देखें, यहाँ पर वही 7.9 वोल्टेज आ रही है। आपने रजिस्टर लगा रखा है तो रजिस्टर के बाद जो वोल्टेज मिल रही है बस 5.5 वोल्टेज है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक है, तो हमारी आईसी की पिन नंबर 8 पर 8 नहीं 5.5 वोल्टेज जाएगी। ये आप देख सकते हैं 5.5 वोल्टेज की वर्किंग वोल्टेज है, ये इस पर जा रही है और फिर ये वर्क कर रही है। ये देखिए फ्रेंड, तो फ्रेंड ये देखिए जैसे ही हमने इसका कनेक्शन ठीक करा हमारा डीवीडी की साउंड आ गई। ये देखिए गीता के आउटबर्स्ट के बाद माँ इमोशनल हो गई और माँ के मुंह से अल्फाज ही नहीं निकल रहे। कहना ये चाहती है कि तुम दोनों की शादी